इतना सामान आपको खींचने में हासिल है। अभी जी मैं रोड लेने जा रहा हूँ, खोले हुए हैं इधर फिर रोड लेने जा रहा हूँ। मैं नाम पकौड़े लेने जा रहा हूँ और मैंने कहा रोड लेने देते हैं, वही ले आते हैं। ये पड़ी हैं तो देखें आप रहा हूँ। अब भूख बहुत लग रही है, अभी नौ खाते हैं। ले आया हूँ, अभी खाते हैं इसको। नान पकौड़े लाया हूँ, अभी नौ खाते हैं, फिर आपको बताते हैं कैसे हैं ये। अभी मैं खाने लगा हूँ, आप खा बताते हैं कैसा है ये। बहुत अच्छा है, आपको खा के मिलते हैं। नमाज पढ़ के आए हम। One day later. वालेकुम सुमान आपकी दुनिया हाजिर है। मैं कब का स्कूल से आया हूँ, मैं सिर्फ लेके आया हूँ, थोड़ी सी लेट हो गई थी। और व्यू देखें कितना साफ हुआ है, पता नहीं बारिश आएगी या नहीं आएगी। ये देखें आप इधर का व्यू। मैं नूमान भाई ने टांग पकड़ा है, ये देखें आप। ये चीलें खड़े हैं, ये टांग पे मगर पड़ गई थी वो, ये देखें आप। आते हैं आपको भी उनसे मुलाकात करवाते हैं। अभी ये देखें। हेलो हेलो, किधर जा रहे हो? ये देखें जी, इसको मैंने पकड़ा इधर से, देखें फिर जाइए ऊपर है तुम्हारे साथ ही। और ये भी आ गए हैं, ये देखें। अभी जो मैंने चीज़ लाई है और अब घर जा रहा हूँ। ये देखें दरबारियाँ वगैरह पड़ी हैं, ये देखें। इधर जी मैं साइकिल चला रहा हूँ। ये देखें छिपली, पता नहीं क्या हुआ है। मैंने छोटी के साथ लाया भी है, इसको उठ ही नहीं आया, बांस पड़ा था, इसकी मैंने मदद लाई है थोड़ी सी, ये फिर भी नहीं उठी है। जी उठ रहे थे, अभी वो उठ ही रहे हैं। ये देखिए बर्तन जैसा बड़ा था, ये देखिए पहले बहुत ज़्यादा धूप थी और अब गर्मी है। ये देखें आप, नूमान भाई जी अभी पढ़ने गए हैं। अभी मैं पतंग उड़ा रहा हूँ, देखते हैं उड़ गए हैं नहीं। ये उड़ेंगे, ये नूमान भाई आके फिर इसको उड़ाएंगे। चीलें जी उधर फिर रही हैं, किसने गोश्त फेंका है। इधर पहले लड़ाई हो रही थी दो चीलों की। बारिश भी आने लग गया है, देखें बच्चों से ही पौधों में बढ़ गए हैं, वो देखें आप। चूजे ही पौधों में बढ़ गए हैं, ये देखें बहुत तेज बारिश आ रही है। देखें कनियाँ भी आ रही हैं, मोटी मोटी कनियाँ भी आ रही हैं, बारिश भी आ रही है। नहाते हैं, ये देखें जी ठंडी ये बारिश है, नहाने का दिल कर गया, गर्मी बहुत है और हम नहा नहीं सकते, ट्यूशन भी जाना है हमने। ये देखें और मोटी आने लग गए हैं, देखें आप। टंकी भर गई है, पानी पीते हैं। इधर भी बहुत ठंडा पानी है, इस पानी में नहाते हैं।
नहा नहीं सकते, ट्यूशन जाने हैं। अभी जी मैं बेटी को भी ले जाता हूँ, हो गए ट्यूशन भी जाने और बारिश मोटी मोटी जा रही है। देखें आप कितना अच्छा मौसम हो गया है। शिफली जिंदे हम समझे कि हमारी गई है। वो देखें जिंदे है, इधर थी ना पहले, वो इधर आ गई है, जिंदे है ये। ट्यूशन से आया हूँ और ऊपर आया हूँ, चूचे भी नीचे चले गए थे, भी उड़ रहे हैं थोड़े थोड़े, ये भी उड़ रहा है, उधर भी उड़ रहे हैं ये, और उधर भी उड़ रहे हैं। पहले बारिश आ गई थी, सारे गुड्डे गिले हो गए थे। अभी देखें कितना प्यारा हुआ है, पतंग भी उड़ रहे हैं, ये देखें वो चल रही है, ये देखें बहुत हवा चल रही है, पतंग भी उड़ रहे हैं। इधर से पतंग गए है, उधर से मैं इतनी देर में ऊपर चढ़ा हूँ, उसकी डोर उधर चली गई है। ये पतंग उड़ा रहा है, ये देखें आप, आने लगी है, कनियाँ आ रही हैं थोड़ी थोड़ी। ईमान भाई आज लेट ही हो जाएंगे, जब तो लेट होने आ जाएं, और वो पतंग ऐसे ही पड़ा है, कनियाँ भी आ रही हैं और ये पतंग उड़ा रहे हैं, ये देखें मेरे पीछे। ये बहुत तेज बारिश आ गई है, ये देखें आप। आज का व्लॉग आपको कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। कल जी जुम्मे आज ख़त्म कर देते हैं, कल को शायद बनाए या ना बनाए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।